किसान के पास दो बैल थे, एक भारत का बैल और एक पाकिस्तान का बैल। भारत का बैल रोज सुबह किसान के उठने से पहले ही खेत में जाकर हल खींचता, पानी देता और मेहनत से तरबूज उगाता। पाकिस्तान का बैल घर पर ही पड़ा रहता, भी मिट्टी अपने शरीर पर मल लेता और खेत में काम करने का नाटक करता, लेकिन असल में वह दिन भर आराम करता और बस घास चबाता रहता। किसान को लगता कि असली मेहनत तो पाकिस्तान का बैल करता है, इसलिए किसान अक्सर उसी को पास बिठाता, अच्छे फल खिलाता और उसकी खूब तारीफ करता। बेचारा भारत का बैल रोज खेत में पसीना बहाता और शाम को थका हारा चुपचाप कोने में बैठ जाता। एक दिन किसान गांव गया अपनी टूटी हुई हल की मरम्मत कराने। इसी मौके का फायदा उठाकर पाकिस्तान का बैल किसान का पूरा अनाज किसी व्यापारी को बेच दिया और गायब हो गया। शाम को जब किसान लौटा तो देखा सारा अनाज गायब है। भी अचानक